हे गाइस, तो आज हम बनाने वाले हैं डिलीशियस टेस्टी हैदराबादी चिकन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे प्याज जो है ना, ऑनियन को मैंने फ्राई करके साइड पे रख दिया है। यहाँ पे मैंने 500 ग्राम चिकन लिया है। मैंने उसमें हल्दी, नमक, मिर्ची और जो मैंने ऑनियन फ्राइड करके रख दिया था वो दे दूंगी और थोड़ा सा मैं दही दे दूंगी। 2-3 यहाँ पे मैं ग्रीन चिली डाल दूंगी और ढेर सारा धनिया पत्ता डाल दूंगी। ये मेरे गार्डन का धनिया पत्ता है, एकदम फ्रेश। एनीवे, तो मैं ये हाथों से अच्छे से मिक्स करूंगी। हाथों से ही आप मिक्स करना, क्योंकि चम्मच से या और किसी और चीज़ से ना वैसे अच्छी तरह मिक्स होता नहीं है। तो हाथों से मिक्स करना एंड ना 30 से 40 मिनट तक इसे मैं ढक के अलग से साइड पे रख दूंगी। अभी ना मैंने गैस पे एक तवा रख दिया है गरम करने के लिए। अभी मैं 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया, बड़ी वाली इलायची डाल दूंगी, छोटी वाली 2 इलायची डाल दूंगी। यहाँ पे मैं लौंग 3-4 डाल दूंगी, दालचीनी थोड़ा सा और रेड चिली डाल दूंगी और 10 से 15 तक काजू डाल दूंगी और ना इसे 10 से 15 सेकंड तक अच्छे से भून लूंगी। अच्छे से भूनने के बाद हम इसे साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हम कढ़ाई पे थोड़ा सा तेल ले लेंगे और यहाँ पे मैं डाल दूंगी अदरक और 10 से 15 लहसुन की कलियां। हमें ना यहाँ पे 10 से 15 सेकंड लो फ्लेम पे अच्छे से इसे फ्राई करना है। और ना मैंने 3 बड़ा वाला प्याज मैंने काट के रखा था, तो वो प्याज मैं डाल दूंगी और ना यहाँ पे मैं अच्छे से प्याज को फ्राई करूंगी। मीडियम जो गैस का होगा वो एकदम मीडियम फ्लेम होगा और अच्छे से थोड़ा सा भुनने के बाद थोड़ा कलर चेंज हो जाएगा, तब ना हम इसको साइड में रख देंगे। अब लेंगे हम मिक्सचर में हम डाल देंगे हमने जो अक्खा खड़ा मसाला जो भून के रखा था ना, वो हम सबसे पहले डाल देंगे अपने मिक्सचर पे। हम डाल देंगे ऑनियन फ्राइड जो हमने पहले से फ्राई करके रखा था एंड जो अदरक, लहसुन और प्याज जो अभी हमने फ्राई किया था वो भी हम डाल देंगे। इसको अच्छे से 2-3 बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आपका जो पेस्ट है ना कुछ ऐसा दिखेगा। कढ़ाई पे हम थोड़ा सा तेल ले लेंगे एंड तेल में ना हमने जो मिक्सचर अभी किया था वो मिक्सचर हम डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके एंड मिक्सचर को ना अच्छे से हम लोग कुक करेंगे 3 से 4 मिनट एकदम मीडियम फ्लेम पे। तो आपको ना यहाँ पे ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ेगा, नहीं तो ये जो नीचे है ना मसाला कढ़ाई पे लग सकता है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल से पकाने से नीचे आपका मसाला एकदम नहीं लगेगा। तो मैं ना यहाँ पे एक थोड़ा सा जायफल लिया है और इसे मैं अभी थोड़ा सा क्रश करके मैं दूंगी। एकदम थोड़ा सा देना है, ज़्यादा नहीं देना है। तो इसे मैं अच्छे से क्रश करके अपने मसाले के साथ मिक्स कर लूँगी। इसे चाहो तो आप स्किप भी कर सकते हो, बट अगर आपके पास जायफल है तो आप इसे दो। इसे आपका जो टेस्ट है ना वो बहुत एनहेंस करेगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप चाहो तो थोड़ा सा यहाँ पे पानी ऐड कर सकती हो, क्योंकि मेरा जो मसाला है ना यहाँ पे नीचे लग जा रहा था, तो मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अभी जो हमने जो चिकन 30-40 मिनट के लिए जो मैरिनेट करके रखा था ना, वो चिकन अभी हम इसमें डाल देंगे। मैरिनेट करने से चिकन का जो स्वाद है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो ये मैरिनेट वाला आप स्किप कर सकते हो, बट अगर टाइम है आप ज़रूर मैरिनेट कीजिए, इससे बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा। तो एनीवे, अभी ना हम चिकन को ढक के पकाएंगे। अगर आप ब्रॉयलर चिकन यूज़ कर रहे हो तो 5-6 मिनट इट्स एनफ, बट अगर आप देसी चिकन यूज़ कर रहे हो तो आपको 10-15 मिनट ढक के पकाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे कोई पानी ऐड नहीं किया था। मेरा जो चिकन मैरिनेट करके रखा था ना वो उसी का मसाला जो है ना वो आप देख सकते हो कितना पानी छोड़ा है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा भी पानी ऐड नहीं किया। ये पूरा जो चिकन का ग्रेवी है ये पूरा मसाला है। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए, यानी अगर आप चावल के साथ खाओगे तो डेफिनेटली आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए, आप यहाँ पे इसी टाइम पे पानी डाल सकते हो। बट मैं यहाँ पे नान के साथ खाऊंगी या रोटी के साथ खाऊंगी तो मैं थोड़ा सा पानी डाली हूँ। जो मिक्सर में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था उसी में मैं थोड़ा पानी डाल के ना मैंने वो डाल दिया है। इससे क्या होगा कि मसाला वेस्ट नहीं होगा। तो अभी ना मैं इसको बस 2-3 मिनट और ढक के पकाना और हमारा जो हैदराबादी चिकन है ना वो एकदम रेडी हो जाएगा। 2 मिनट बस ढक के
रखिए एकदम मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद आप ढक्कन खोलिए और एकदम फ्रेश धनिया पत्ता आप डाल दीजिए। धनिया पत्ता डालने के बाद ना आप बहुत अच्छे से एक मिक्स कर लीजिए बस, और कुछ नहीं करना है, आपका हैदराबादी चिकन रेडी है। आप जो ग्रेवी देख रहे हो ना बहुत ज़्यादा टेस्टी है यार, नान और रोटी के साथ ना, आप चाहो तो चावल के साथ भी खा सकते हो, बहुत टेस्टी है। आप एक बार ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। इसका जो टेस्ट है ना एकदम रेस्टोरेंट जैसा है, मतलब रेस्टोरेंट में जैसे आपको हैदराबादी चिकन खाने को मिलता है ना एकदम वैसा है। आपको चावल रोटी नान सबके साथ अच्छा लगेगा। ट्राई ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन पे बताइए कि आपको कैसा लगा है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो शेयर एंड लाइक कर दीजिए।